हेलो दोस्तों, वेलकम टू महिंद्रा ऑटोमोटिव। मेरे पास आज पोलो आई हुई है जो स्टार्ट नहीं हो रही। एक्चुअली मैंने इसको स्कैन किया है पहले ही। इसमें केन शाफ्ट सेंसर का प्रॉब्लम दे रहा है। जो केन शाफ्ट सेंसर होता है वो सिग्नल नहीं दे रहा है, तो हम लोग इसका केन शाफ्ट सेंसर चेंज करेंगे। फिर आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ गाड़ी स्टार्ट हुआ या नहीं हुआ। ठीक है, थैंक यू।